पाकिस्तान इस वक्त एक बार फिर शदीद मौसमियाती बहरान का सामना कर रहा है और सैलाब से मुतासरा खानदान मुश्किलात में घिरे हुए हैं। अमेरिका में पाकिस्तान के सफीर रिजवान सईद शेख ने एक अहम पैगाम दिया है। उन्होंने अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी से अपील की है कि वह सैलाब मुतासरीन के लिए रिलीफ सरगर्मियों में भरपूर हिस्सा लें, क्योंकि ये वक्त है एक कौम बनकर एक दूसरे का सहारा बनने का। ये अपील इस्लामिक सर्कल ऑफ नॉर्थ अमेरिका की फलाही तंजीम के तहत होने वाली एक तकरीब में की गई, जहाँ सैलाब मुतासरीन के लिए 1.5 अरब रुपए के एहतियात देने का ऐलान भी किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए रिजवान सईद शेख ने कहा कि पाकिस्तान दुनिया के इन चंद ममालिक में शामिल है जो आबादी के एतबार से मौसमियाती तगय्युरात से सबसे ज्यादा मुतासर हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों के बायस नुकसानात की शिद्दत पहले के मुकाबले में कहीं ज्यादा हो चुकी है और इनके असरात बराह रास्त आवाम की जिंदगियों पर पड़ रहे हैं। इस मौका पर उन्होंने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की इंसानियत, दोस्ती और जज्बा खिदमत को सराहा। इनका कहना था कि मुश्किल की हर घड़ी में ओवरसीज पाकिस्तानियों ने फलाही कामों में नुमाया किरदार अदा किया है और आज एक बार फिर इनकी मदद की अशद जरूरत है। दूसरी जानब भारत की जानिब से पाकिस्तान को सतलुज दरिया में ऊंचे दर्जे के मुमकिन सैलाब के बारे में आगाह किया गया है और फ्लड अलर्ट जारी कर दिया गया है, जिससे खतरात मजीद बढ़ गए हैं। नाजरीन, ये वक्त है कि हम सब मिलकर अपने बहन भाइयों के साथ खड़े हों। आइए आगे बढ़ें, आवाज बने और उम्मीद का चिराग जलाएं।